मामा, मामा। नहीं रेहान, नहीं रेहान, मुझे कोई बुरी खबर ना सुनाना। प्लीज रेहान, प्लीज मुझे कोई बुरी खबर ना सुनाना। तुम तुम ठीक कहते थे। ये सब कुछ मेरी वजह से हुआ है। जो कुछ भी हमारे साथ हुआ है उस सब की जिम्मेदार मैं हूँ। काश काश मैंने नेहा को तंग ना किया होता। काश मैंने नेहा के साथ खुदगर्जी का सलूक ना किया होता। कुछ भी था, वो मेरी बच्ची थी। मेरे सिवा कौन था उसका। मैंने अपने फ्यूचर के लिए, अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए नेहा को नजरअंदाज कर दिया। तुम ठीक कहते हो, बहुत बुरी हूँ मैं, बहुत बुरी हूँ। लेकिन रेहान, मुझे कोई बुरी खबर ना सुनाना। मामा, आप मेरे साथ आए आए आप मेरे साथ आए। मामा, जी मामा, आप ही ने तो हमें रात को ही ढूंढ लिया था और इन्होंने बिल वगैरह भी पे कर दिए हैं। इनफैक्ट डॉक्टर साहब तो सुबह सुबह ऑपरेशन कर कर चले गए हैं और ऑपरेशन भी 100% सक्सेसफुल हुआ है। नेहा, नेहा, ये सब तुमने। मामा, कल मेरी जिंदगी का बहुत बड़ा दिन है और मैं चाहती हूँ कि आप सब लोग मेरे साथ हो। आपके अलावा मेरा है कौन? कोई भी नहीं है मामा। बस आपको ढूंढते ढूंढते यहाँ तक पहुँच गए। नेहा, नेहा, मुझे माफ कर दो, मुझे माफ कर दो। मैं बहुत बुरी हूँ मैं तुम्हारी माँ तो क्या, माँ कहलाने के लायक नहीं हूँ, बल्कि औरत कहलाने के लायक नहीं हूँ। बहुत बुरी हूँ मैं, बहुत। प्लीज नेहा, मुझे माफ कर दो, प्लीज। मामा, आप मेरी मामा हैं। रेहान और इमरान, यही मेरे भाई हैं, यही मेरा खानदान है। मुझे बस इतना पता है।
तुमने कहा था ना कि फैसला करके तुम्हारे पास आ जाऊं, सो मैं आ गया। अंदर आओ ना, यही फैसला सुनोगे क्या? सुनो फैसला। मरियम, मैंने बहुत सोचा समझा और मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूं कि मैंने मंगनी तुमसे की है तो शादी भी तुम्ही से करूंगा। तुम्हारे साथ ज्यादती नहीं करूंगा। थैंक यू। थैंक यू किस बात का? इस बात का जिस शख्स को मैंने चाहा वो मामूली आदमी नहीं था, वो एक अजीम शख्स है। अपने वादे, अपनी जिम्मेदारियों के लिए अपनी मोहब्बत को कुर्बान कर सकता है। मैं जानती थी कि तुम ये करोगे और तुमने यही किया, लेकिन मैं नहीं चाहती कि तुम अपनी मोहब्बत को मेरी खातिर गवाओ। जो तुम कर सकते थे तुमने कर लिया। आखिर मेरा भी तो कोई फर्ज है। क्या मतलब मरियम? एक मिनट। तुम दोनों एक दूसरे के लिए बने हो। मैं तो दरमियान में कुछ अरसे के लिए यूं ही आ गई थी और मेरे आने का मकसद ही आखिर में तुम दोनों को मिलाना था, क्योंकि मैं जानती थी कि तुम एक दूसरे के लिए हो और एक दूसरे को खुश रख सकते हो। और अगर मैं तुम्हें अपना बना भी लेती तो सारी उम्र इस गिल्ट में रहती कि मैंने किसी से किसी की मोहब्बत छीन ली। मेरे दिल में एक ही जख्म होगा कि मैं अपनी मोहब्बत पा नहीं सकी, मगर ये दाग तो नहीं होगा ना कि मैंने किसी की मोहब्बत किसी से छीनी। समझा वो ही हमसे जुदा हुआ, आखिरी सहारा टूट गया, दिल का शहर भी लूट गया, एक पल में सब बदल गया, जीना भी जैसे छूट गया, आखिरी सहारा तू क्यों बिछड़ गया। अब रास्तों पे खौफ सा है, हर खुशी